पंद्रह नवंबर की शाम सात बजे परतवाड़ा शहर के अति व्यस्तम महावीर चौक तो परिसर में थी मंडले जी पांड कॉर्नर के समीप विक्की धार से नामक युवक ने पान कॉर्नर के संचालक निखिल मंडले पर अचानक चाकू से हमला कर दिया हमला इतना तेज था कि निखिल लहूलुहान होकर जमीन पर गिर पड़ा तुरंत निखिल को अस्पताल में ले जाया गया जहाँ डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया हमला करते ही विक्की वहाँ ऐसी भाग निकलने की कोशिश कर रहा था तब उस पर परिसर में बंदोबस्त पर ड्यूटी दे रहे पुलिस कर्मियों ने उसे धर दबोच लिया 15 नवंबर को विक्की की हुई गिरफ्तारी के बाद आज 16 नवंबर की दोपहर उसे कोर्ट में हाजिर किया जाएगा समाचार लेके जाने तक अचलपुर पुलिस प्रशासन के बंदोबस्त में उप अस्पताल में सुबह निखिल का पोस्टमार्टम कर उसका पार्थिव परिजनों को सौंप दिया गया इस समय निखिल को चाहने वाले सैकड़ों लोगों की भीड़ अस्पताल परिसर में उपस्थित थी पैसों के आपसी लेन देन को लेकर इस घटना का जन्म होने की बात प्राथमिक रूप से सामने आ रही है परतवाड़ा पुलिस की जांच के बाद घटना की मुख्य वजह सामने आएगी घटना के बाद मंडले परिवार पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा है निखिल और मंडले परिवार के रिश्तेदार और चाहने वालों द्वारा शहर भर ऐसी शोक संवेदनाएं प्रेषित की जा रही है पंद्रह नवम्बर की शाम सात बजे के दरमियान हुई इस घटना के बाद परतवाड़ा सहित अचलपुर और जिले भर में यह खबर पहुंच गई थी हालातों के मद्देनजर स्थानीय पुलिस प्रशासन द्वारा फौरन घटना का विवरण सोशल मीडिया पर जाहिर करते हुए यह घटना आपसी विवाद को लेकर आपस में होने की जानकारी दे दी गयी थी जिससे शहर में किसी भी तरह की अफवाह पर ब्रेक लगाया जा सका गौरतलब है कि विगत दिनों अमरावती में हुई सांप्रदायिक हिंसक घटनाओं के बाद अचलपुर परतवाड़ा में भी संचार बंदी की धारा एक तो लागू की गई थी 15 नवंबर को अचलपुर के उप विभागीय अधिकारी संदीप कुमार अपार द्वारा यह धारा रद्द किए जाने के बाद फिर से दोपहर में यह धारा शाम सात बजे से सुबह सात तक जारी रहने के आदेश दिए थे कल जब संबंधित धारा को लेकर पुलिस प्रशासन शहर में पेट्रोलिंग और बंदोबस्त में मौजूद था उस वक्त अचानक ऐसी इस घटना का जन्म हो गया था इस समय जिले की जिलाधीश पवनीत कौर और ग्रामीण पुलिस अधीक्षक अविनाश बारगड भी शहर में मौजूद थे कालची घटना गट, रात्री आठ वाजता जी महावीर चौकात खुनाचा प्रकार झाला तो काय एका समाजातील आहे त्याच्यात काय कोणताही जाती वगैरे असा कोणताही अँगल नाहीये वैयक्तिक वादातून जी घटना झालेली आहे आणि तात्काळ त्या आरोपीला तिथल्या जवळच पोलीस होते त्या पोलिसांनी तात्काळ त्याला आरोपीला ताब्यात घेऊन त्याच्याकडचं शस्त्र वगैरे जप्त केलेलं आहे आज जे मयत आहेत त्यांच्या आज पोस्टमॉर्टम होऊन आज त्यांच्या अंत्यविधी होईल घटना झाल्यानंतर त्वरित आम्ही ही जर संबंधित आपल्यासारखे जे पत्रकार बंधू किंवा आणि समाज सामाजिक सामाजिक काम करणाऱ्या लोक यांना त्वरित या घटनेची माहिती देऊन त्यांना त्या घटनेचे विषयी माहिती दिली की असा असा प्रकार आहे याच्यात कोणतेही संवेदनशील असा प्रकार म्हणजे असं हे नाही जातीय कोणतेही याच्यात दृष्टिकोन हो नाही किंवा अँगल नाही हे आम्ही सगळ्यांना लगेच सांगितलं आणि आम्ही याबद्दल ते नातेवाईक यांच्याशी डायलॉग केलेला आहे आणि शहरामध्ये व्यवस्थित बंदोबस्त वगैरे ठेवण्यात आलेला आहे परतवाडा पंकज साबू जयकुमार गिया कॅमेरामॅन अजय काकडे की या रिपोर्ट